सल्लु अल हबीब सल्लल्लाहु taala मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि आइए आज हम अखलाक-ए-मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि के बारे में कुछ सुनने की سعادت हासिल करते हैं और नियत blends, भी करते हैं कि हम भी अपने अखलाक दुरुस्त करने की कोशिश करेंगे <Sul <Sul> मेरे रसूलत बारगाह-ए-मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि में इस्तगासा पेश करते हुए अर्ज करते हैं मेरे अखलाक अच्छे हो मेरे सब काम अच्छे हो बना दो मुझे को तुम पाबंद दे सुन्नत या रसूल वसल्लम आइए अखलाके मुस्तफा की बेहतरीन एक मिसाल है उसके बारे में कुछ सुनते हैं सैयदना ज़ैद बिन साना र रजी अल्लाह जो इस्लाम लाने से पहले एक यहूदी आलम थे उन्होंने एक बार सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ खजूरें खरीदी थी खजूरें देने की मुद्दत में अभी दो या तीन दिन बाकी थे कि उन्होंने मस्जिद में सरकारे दो आलम का दामन और चादर पकड़कर निहायत तेज ते नजरों से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ देखते हुए यूं कहा, कहा ए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुल मुत्तलिब की अद्द सारी औलाद का यही तरीका है कि तुम लोग हमेशा लोगों के हकूक अदा करने में देर लगाया करते हो और टाल मटोल करना तुम लोगों की आदत बन चुकी है ये मंजर देखकर अमीरुल मोमिनीन सैयदना उमर फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने निहायत गजबनाक नजरों तो से घूरते हुए उससे कहा ए अल्लाह पाक के दुश्मन क्या तू अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसी गुस्ताखी कर रहा है अल्लाह पाक की कसम अगर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदब का लिहाज ना होता तो मैं अभी अपनी तलवार से तेरा सर उड़ा देता ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतौर आजिज़ी फरमाया ए उमर तुम क्या कह रहे हो तुम्हें तो, तो ये चाहिए था, था, था।, था कि मुझे अदा हक की, की तरगीब देकर और इसको नरमी के साथ तकाजा करने की हिदायत करके हम दोनों की मदद करते फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया कि उमर इसको इसके हक के बराबर खजूरें दे दो और कुछ ज्यादा भी दे दो सही दुना फरुक आजमदील ने जब हक से ज्यादा खजूरें दी ने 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 उमर, yeah, तो उन्होंने कहा उमर मेरे हक से ज्यादा क्यों दे रहे हो आप रदी अल्लाह तआला ने फरमाया चूंकि मैंने टेढ़ी नजरों से देखकर तुम्हें खौफ ज्यादा कर दिया था इसलिए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ने मुझे तुम्हारी दिल जोई के लिए तुम्हारे हक से कुछ ज्यादा देने का हुक्म दिया ये सुनकर उन्होंने कहा ए उमर क्या तुम मुझे पहचानते हो मैं कौन हूँ

कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि सल्लाम में मौजूद नबूवत की तमाम निशानियां पहचान ली थी।, थी।, थी मगर दो, दो, दो निशानियों, निशानियों के बारे में मुझे उनका इम्तिहान करना बाकी रह गया था उनमें नंबर एक कि उनकी कुत बर्दाश्त उनके गज़ब पर गालिब रहेगी और नंबर दो जिस कदर ज्यादा उनके साथ जिहालत का बर्ताव किया जाएगा उसी कदर उनका हिल यानी सब्र और तहमुल बढ़ता जाएगा कहने लगे चुनाचे तो मैंने, मैंने इन दोनों निशानियों को भी, भी इनमें देख, देख लिया ए उमर आप, आप गवाह गवा हो जाएं कि मैं अल्लाह पाक के रब होने इस्लाम के दीन होने और मोहम्मद वसल्लम के नबी होने पर राजी हुआ कहने लगे मैं बहुत मालदार आदमी हूँ आप गवाह हो जाएं, जाएं। कि मैंने अपना आधा माल मक्की मदनी सरकार मालिक मुख्तार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पर सदका कर दिया फिर ये बारगाह रिसालत में आए और कलमा पढ़कर दामन इस्लाम में वाबस्ता हो गया दामन इस्लाम में आ गए। तो प्यारे अक्का केखलाक करीमा की क्या बात है कि अल्लाह पाक ने अपने मदनी हबीब स किस कदर उमदा अखलाक का पहकर बनाया है कोई लाख दिल दुखाता बदतमीजी करता बद अखलाकी पर अलगर्ज बद अखलाकी तमाम मगर कुर्बान जाइए उसने अखलाक के पैक कर सलम के खुल के आवीम पर ईंट का जवाब पत्थर से देने की बजाय हमेशा बुर्द बर्दारी सब्र इस्तामत तो और नरमी से काम लेते हैं मार कि बदखलाकी करने वाले को डांटते मारने धमकियाँ देने घूरने या उससे किसी किस्म की बदखलाकी करने का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सल्ला भी नहीं किया जा सकता बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बदखलाकी से पेश आने वाले पर भी करम की बारिशें फरमाते हैं और उसे अपनी हसीन अदाओं से अपने अपना असीर बना देते हैं तो अलहमदिल्ला आप अलैहि वसल्लम की इन्हीं अखलाक करीमा की बरकतों से फैज़ याब होकर बेशुमारैर मुसलमानों ने इस्लाम कबूल किया और बेशुमार लोगों की ज़िंदगियों में ऐसा मदनी इन बरपा हुआ कि हर तरफ इस्लाम के फैलने वाली रोशनी ने गुमराही और जलालत के अंधेरों को मिटा दिया और कत्ल वारतग गिरी करने वाले खून के प्यासों को जाम महब्बत पीना नसीब हुआ हुआ जहालत था हर सूर जब कुफर की ओम अच्छाई थी तुमने हेवानों जैसे लोगों को भी इंसान किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसम के अखलाक करीमा की आ, बहुत शान है मौका मिला तो कुछ और भी अर्ज़ करने की कोशिश करूँगा तो अल्लाह पाक हमें प्यारे सल्लल्लाहु अलैहि सल्हुस के अखलाक करीमा के सदक़े खुश अखलाक बनाए बद अखलाक़ी से बद के से निजात फ़रमाए आमीन बिजााह